हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब कुशल मंगल होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। हाँ, तो आजकल मौसम बदल रहा है, उसके साथ गर्मी बहुत ज़्यादा है। आदमी ठंडा पानी पीता है, फिर तुरंत धूप में निकल जाता है या धूप से आता है ठंडा पानी पी लेता है। इस तरीके से सर्दी जुकाम छींक आना ये सब आम बातें हैं। बहुत लोग इससे कई कई तरीके से परेशान है। एलर्जी हो गई है, बार बार छींक आ रही है, खांसी आ रही है, कुछ तो टाइम ज़्यादा होने की वजह से बलगम भी आने लगा है। तो इन सब चीज़ों के लिए हम एक देसी नुस्खा बताएंगे जो कि बहुत ही सादा सिंपल है। आपके किचन में सारा सामान मिल जाएगा और आप एक बार बनाइए, ट्राई कीजिए और दूसरों को भी बताइए फिर, जिससे कि सब लोगों को उसका फायदा हो। बहुत ही अच्छा नुस्खा है। और नुस्खा के लिए आपको 200 ग्राम गुड़ चाहिए। उसके बाद देखिए, आप ये सब चीज़ ऐसे भूल जाएंगे, इसलिए या तो कॉपी पेन लेके लिख लीजिए या अपने इसमें वीडियो सेव कर लें या किसी फ्रेंड को शेयर कर दें, जिससे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो वीडियो सर्च करने पर आपको तुरंत मिल जाए, आप आराम से किचन में बना लें और किसी दूसरे फ्रेंड के लिए भी प्रॉब्लम है उसको भी बता सकते। तो देखिए, 200 ग्राम तो आपके लिए गुड़ ले लेना है। उसमें आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच काला नमक। नमक काला ही होना चाहिए, ये नहीं कि आप उसकी जगह सफ़ेद ले लें या नमक ले ही नहीं। नमक बहुत ज़रूरी है और काला नमक ही वो आधा चम्मच होना चाहिए। आधा चम्मच अजवाइन पाउडर और 5 हरी इलायची आपके लिए लेनी है। उसकी बीज निकाल के उनको पीस लेना है, पाउडर बना लेना। उसके बाद 5 चम्मच अदरक, मतलब अदरक के लिए कस लीजिए या पीस लीजिए, 5 चम्मच उसकी क्वांटिटी। उसके बाद 6 या 7 लौंगे, उनके लिए भी बारीक पीस लीजिए। और जो गुड़ बताया था 200 ग्राम, उसके लिए कढ़ाई में डालिए और जब वो अच्छे से मेल्ट हो जाए, ज़्यादा देर मेल्ट नहीं, केवल उतना ही गर्म करना है मेल्ट होने तक। नहीं तो अगर ज़्यादा करोगे तो वो कड़वा हो जाएगा, आपको बेकार लगेगा, टेस्ट भी नहीं आएगा, फिर आपकी इच्छा भी नहीं करेगी खाने की। तो इसलिए उसको बस मेल्ट होने तक करें। उसके बाद उसमें ये सारी चीज़ें पाउडर जो है वो डाल दें, 6 की 6 चीज़ें गुड़ में डाल दें और उसके बाद उसको 2-3 मिनट तक और चलाएं। और जब 2-3 मिनट बाद गैस को बंद कर दें और एक बर्तन में उसके लिए निकाल के रख लें। बर्तन में निकाल के रखने के बाद आपको देखिए, गुनगुने पानी से इसमें से 1 चम्मच लेना है सोते टाइम। और रात में अगर आपको प्यास लगती है तो गुनगुना ही पानी पीना है, ठंडा नहीं। 1 चम्मच सुबह लीजिए, 1 चम्मच दोपहर में, गुनगुने पानी से। और थोड़ी ठंडी चीज़ों से परहेज रखिए, केला, चावल, ये सब चीज़ें मत खाइएगा। मात्र 3 दिन आप ये ट्राई कीजिए। 3 दिन में आपको 100% आराम मिलेगा। आराम क्या, ये सारी परेशानियां ही खत्म हो जाएंगे। आराम तो आपको 10 से 15 मिनट में मिल जाएगा। अगर तुरंत छींक आ रही है, खांसी आ रही है, ये कुछ भी नहीं आने वाला इसको एक खुराक खाते ही। और अगर खांसी 15 दिन से ज़्यादा हो गई है या फिर इसके अलावा कोई आपको रिलीफ नहीं मिल पा रहा है, तो आप फिर अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए, अपना चेकअप कराइए, क्योंकि चेकअप बहुत ज़रूरी है। समय से इलाज लीजिए और स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नमस्ते। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगला